विनय जी, आपके लिए शायरी ज़रा ध्यान से सुनिएगा। मैंने ये शायरी को बड़े ही प्यार से सिर्फ आपके लिए बनाया है। चलिए फिर शायरी को स्टार्ट करते हैं बिना समझने गवाए। तमन्ना से नहीं तन्हाई से डरता है कि विनय जी, तमन्ना से नहीं तन्हाई से डरते हैं, प्यार से नहीं रुसवाई से डरते हैं, रुसवाई से डरते हैं। मिलने की चाह तो बहुत है विनय जी, मिलने की चाह तो बहुत है, पर मिलन के बाद की जुदाई से डरते हैं, मिलन के बाद की जुदाई से डरते हैं। आई मिस यू।